दोस्तों ये आदमी अपनी पत्नी को ढूंढ रहा होता है जो पेड़ पर बैठी है। तभी वह देखती है कि एक घड़े में मक्खी का छत्ता लगा हुआ है। वह बिना सोचे समझे सीधे घड़े को फोड़ देती है, जो जाकर सीधे उसकी पति के ऊपर गिरता है। मधुमक्खियां काट काट कर उसके पिछवाड़े को लाल कर देती हैं। मौका देखकर लड़की पेड़ पर से कूदकर भाग जाती है। जब आदमी यह देखता है तो एक बड़ी सी कैंची लेकर उसका पीछा करने लगता है। लड़की को जब कोई रास्ता नहीं दिखता तो एक झाड़ी में छिप जाती है, पर आदमी उसे पकड़ लेता है और बाहर लेकर आता है। उसे रस्सी से बांधकर उसके बालों को बेरहमी से काटने लगता है। लड़की बेचारी रो रही होती है। क्या आपने वीडियो को अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया?